नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनिल कुमार शर्मा। आप देख रहे हैं गौरी का टेक्निकल फंडा। आज मैं जो वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए गाइस, उस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम किस तरह से नॉर्मल पीसी को बिल्ड कर सकते हैं। और जो मैं पीसी बिल्ड करने वाला हूँ गाइस, उसकी कॉन्फ़िगरेशन आपको बताना चाहूँगा। i5 की 10 जनरेशन का प्रोसेसर हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। गीगाबाइट का मदरबोर्ड इसमें हम लगाएंगे हम, और 8 GB की रैम इसमें साथ में हम लगाने वाले हैं। 480 GB की SSD हम इसमें यूज़ करेंगे गाइस, और फिंगर्स का कैबिनेट हम इसमें यूज़ करने वाले हैं गाइस। और यदि आपको गेमिंग पीसी बिल्ड करना देखना है तो गाइस मैं आई बटन पर लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं गेमिंग पीसी को किस तरह से बिल्ड किया जाता है गाइस। तो हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा गाइस तो नीचे बेल आइकन क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं गाइस। घर का कैबिनेट है हमारा, इसको हम अनबॉक्स करते हैं गाइस। इसे अनबॉक्स करके गाइस हमने इसे बाहर निकाल लिया है। देखिए गाइस, इसका लुक इस तरह से है फिंगर्स का कैबिनेट का। ये हम गाइस इसमें मदरबोर्ड यूज़ करेंगे S310M गीगाबाइट का मदरबोर्ड है गाइस ये हमारा। इसे भी अनबॉक्स कर देते हैं गाइस हम। ये देखिए, ये हमारा गीगाबाइट का मदरबोर्ड है। इसके साथ में SATA केबल आती है गाइस। ये हमारी रैम है गाइस, जो हम इसमें यूज़ करेंगे 8 GB की। देखिए गाइस, ये हमारी रैम हो गई। अब इस रैम को गाइस हम मदरबोर्ड में लगा देंगे पहले, रैम स्लॉट पर। ये देखिए गाइस, इस तरह से ही आपको लगाना है गाइस। ये हमारा i5 का 10 जनरेशन का प्रोसेसर है गाइस। इसे भी हम अनबॉक्स कर लेते हैं। ये देखिए, हमारा i5 का 10 जनरेशन का प्रोसेसर है गाइस। इसे हम CPU स्लॉट पर लगा देते हैं। ये हमने लगा दिया गाइस CPU स्लॉट पे। अब हम इसका फ़ैन लगाएंगे गाइस इसके ऊपर, ताकि CPU जो हमारा हीट होगा उसको कोल्ड रखने के लिए हमें फ़ैन की बहुत ज़रूरत होती है गाइस। हम इसे फ़ैन लगा रहे हैं गाइस, CPU फ़ैन। CPU पिन में हमारा लग चुका है गाइस इस पे, मदरबोर्ड पे। अब हम गाइस साइड का कवर को ओपन करते हैं, इसका कैबिनेट का। ये मेन्यू है गाइस इसके अंदर, कि किस तरह से हमें असेंबल्ड करना है सिस्टम। सब कुछ दे रखा है इस कैबिनेट के बारे में भी। ये हमारी पावर कोड है इसके अंदर गाइस, और SMPS भी इसमें इनबिल्ट लगा हुआ है गाइस हमारा।
हम सारे केबलों को बाहर निकाल दिए हमने गाइस हमने। अब आपको जो स्पेस दिख रहा है यहाँ पे हम लगाएंगे मदरबोर्ड गाइस। ये हमारी आईओ शील्ड होगी गाइस, इसे यहाँ पे लगाना है गाइस। इस तरह से इसको लगाना गाइस हमें। हम मदरबोर्ड लगा लेते हैं गाइस हम इस पर आईओ शील्ड लगने के बाद में। स्क्रू भी लगा देते हैं गाइस मदरबोर्ड पे, ताकि हमारा मदरबोर्ड फिक्स हो जाए। ये हमारे सारे स्क्रू लग चुके हैं गाइस इस पे। अब गाइस हम ATX का कनेक्टर लगाएंगे हम ATX पोर्ट पे। फोर पिन का स्मार्ट कनेक्टर गाइस, इसे भी हम अपने पोर्ट पे लगा देंगे। ये हमारा फ्रंट पैनल केबल है, उसे भी हम पोर्ट लगा देंगे। देखिए गाइस इस तरह से आपको लगाना है। आपको ये देखना है कि पावर स्विच में रिसेट में हार्ड डिस्क एलईडी में और पावर एलईडी में। ये हमारा USB 3.0 ये केबल है, इसे भी हम मदरबोर्ड में लगा लेते हैं, जो कि कैबिनेट के अंदर हमारा USB 3.0 है। इसे भी हमने लगा दिया गाइस हमारे इस पोर्ट पे। गाइस ये हमारी ऑडियो केबल है कैबिनेट की, इसे हम ऑडियो पोर्ट पर लगा देते हैं।
ये हमारी USB की केबल है 2.0 वाली। 3.0 भी आता है गाइस इस कैबिनेट में, और 2.0 भी आता है। तो 2.0 की केबल हम लगा देते हैं गाइस इसमें 2.0 पोर्ट पे। ये हमारा गाइस हम लगा रहे हैं गीगाबाइट की SSD 480 GB की गाइस। ये देखिए हमारी, अब इसे हम लगाते हैं। इस जगह सेट होगी गाइस हमारी ये SATA केबल के माध्यम से इसको लगाएंगे गाइस हम। एक ही SATA पोर्ट हमारे इसमें लगा देते हैं हम। इसमें लगाने के बाद गाइस हम इसे SATA पोर्ट में लगा देते हैं। अब हम पावर कनेक्टर को लगा देते हैं, जो हमारी हार्ड एसएमबी में से जो निकल रही है पावर कनेक्टर, उसको भी लगा देते हैं। देखिए इस तरह से लगाना है। यहाँ पे स्क्रू के माध्यम से इसको सेट कर देंगे गाइस हम, ताकि फिक्स हो जाएगी गाइस ये। ये देखिए गाइस हमारी SSD भी लग चुकी है। हमने केबल को भी एक जगह सेट कर दिया गाइस। देखिए इस तरह से हमने, ताकि केबलें बिक्री ना लगे। उससे क्या होता है कि जब हमारा फ़ैन चलता है तो कोई भी केबल फ़ैन में जाके अटक जाती है, उससे फ़ैन रुक जाता है गाइस। ये देखिए हमारे CPU जो फ़ैन लगा हुआ है कैबिनेट के ऊपर, उसकी केबल भी हमने इसमें लगा दी है। देखिए इसे हम इस तरह से साइड में कर देते हैं। कैबिनेट लगाते थे गाइस, हमारा सिस्टम रेडी है। कंप्लीट असेंबल हो चुका है गाइस हमारा ये। Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. ये देखिए यहाँ पे केबल लगानी है आपको सारी, BGA केबल, कीबोर्ड माउस की और पावर केबल। ये हमारा सिस्टम देखिए ऑन करा हमने। ठीक है, देखिए गाइस हमारा सिस्टम ऑन हो चुका है। ये ऐसा इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने इसमें विंडोज़ अभी गाइस लोड नहीं करी है गाइस हमने, इसलिए सीधा बायस में आपका सेटअप ऑन हो रहा है गाइस हमारा। विंडोज़ लोड कर देंगे तो विंडोज़ ऑन हो जाएगी गाइस हमारी, लेकिन अभी इसमें विंडोज़ लोड नहीं है गाइस हमारी। चलिए हम विंडोज़ भी लोड करते हैं गाइस इसके अंदर। अब रजिस्टर करा हमने और F12 प्रेस करने के बाद बूट में जाएगा गाइस हमारा ये। F12 प्रेस कर रहा है गाइस। ये देखिए बूट मेन्यू आ गया है। बूट मेन्यू में आपको हार्ड डिस्क पेन ड्राइव सेलेक्ट करनी है, देन एंटर। विंडोज़ 10 हम इसमें लोड करेंगे गाइस इसमें।
गाइस देखिए हमारी विंडोज़ लोड हो चुकी है गाइस इसके अंदर। इस तरह से हम PC i5 10 जनरेशन का PC बिल्ड कर सकते हैं गाइस हम। ये देखिए हमारी विंडो 10 भी लोड हो चुकी है गाइस और बहुत अच्छी स्पीड भी आ रही है गाइस इसकी हम। तो गाइस आई होप आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो गाइस लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा गाइस तो नीचे बेल आइकन क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी और भी अपडेट आपको मिलते रहे और मैं और भी आपके लिए टेक्निकल वीडियो लाता रहूँगा गाइस। तो हम मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।